और चीयर्स। टू माय न्यू वीडियो, होप यू गाइस एब्सोल्युटली फाइन। और अभी क्लिनिक से आए हैं पुराने घर आने पर, और ये आज बना रहे पास्ता। वैसे ही मन कर गया इस चक्कर में आज कर दिया क्लिक में। तो ये अभी यहाँ पर चटनी बन चुकी इसकी। हमारे पास सॉस नहीं था, इसलिए हम बिना सॉस बना रहे हैं। तो इसमें थोड़े टमाटर, थोड़ा नमक, थोड़ी मिर्च, थोड़ी हल्दी पहले डाल चुके हम। इसको अच्छे से सोटे कर लेंगे। तो ये टमाटर थोड़ा सा पानी डालेंगे, हल्का सा पानी, ताकि टमाटर थोड़ा वो जाए, निकल जाए। तो भैया आप क्या बनाने वाले हो? तो ये क्या बनाने वाले हैं? आज हम आपके लिए बनाने वाले हैं तड़ता भरता पास्ता। ये हमारे दादाजी बनाया करते थे और आज हम बना रहे हैं। बहुत बढ़िया बनाते थे, आज हम बना रहे हैं। तो ये अच्छे से इसकी ग्रेवी बन चुकी है। अब इसके अंदर डालते हैं पास्ता, अच्छे से उबाल के रखे गए पास्ता। ओ माय गॉड, ये देख, हाय हाय। थोड़ा गैस कम कर देते, जल जाएगी चटनी, ग्रेवी जलने का चांस है। इसको अच्छे से मिला देंगे अपन। इसको मिला देते हैं एक बार चटनी को। थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें, थोड़ा सा प्यार मिलाएंगे अपना, अभी बनी रहेगी। थोड़ा सा गैस फ्लेम ऑन। तो ये अच्छे से इनमें मिल चुकी है चटनी वगैरह, अच्छे से मिला दिया अपन ने इसको।
ठीक है, गैस को करते हैं बंद और अभी इसको एंजॉय करते हैं। ठीक है, तो ये बन चुके हैं पास्ता और चीयर्स, खाते हैं, एंजॉय करते हैं, फिर आपको तो अब घर चलते हैं, एक बारी थोड़ा रेस्ट करेंगे वहीं पर। Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. लो जी, आ गए घर पे। क्या बात है, ओए होए, लाइट कहाँ गई भाई? आज का सीन कुछ ऐसा है, लाइट नहीं आ रही आज पूरे दिन से, पूरा दिन हो गई लाइट नहीं आ रही ढंग से। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर में, थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। तो भैया अब क्लिनिक पे जाते हैं, काफी टाइम हो गया इधर ही, क्या लग गया, वहीं पे चलते हैं। आज लाइट तो आ नहीं रही, तो फोन का भी थोड़ा वो ही रहेगा। ठीक है जी, चलते हैं और आज करते हैं ब्लॉग को यहीं ख़त्म। और आपको अगर ब्लॉग देखकर थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ठीक है, बाय। तो जी, खाना वाना हो चुका है, अब देख थोड़ा रेस्ट करने की सोचते हैं। लाइट, यहाँ पर लाइट का थोड़ा सीन हो रहा है आज, सही नहीं आ रही ना, उस वजह से इधर ही बैठ गया यार। ये मेरे लुक नाइस। हमारी मन बना दीजिए। यस। ओह, तो ये कर रहे हैं फिर चलो। बीच में 2 बजे बाद